अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ मोहम्मद वैस सादिक एंड आई एम हेयर टू टीच यू क्लास 12 मैथमेटिक्स। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 1.2। तो आइए चलते हैं व्हाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 1 है, द रियल वैल्यूड फंक्शंस एफ एंड जी आर डिफाइंड बिलो। फाइंड एफ ऑफ जी ऑफ एक्स, जी ऑफ एफ ऑफ एक्स, एफ ऑफ एफ ऑफ एक्स एंड जी ऑफ एक्स। इसका पार्ट वन है, एफ ऑफ एक्स दिस इज इक्वल टू 2x प्लस 1 और जी ऑफ एक्स है 3 ओवर एक्स माइनस 1 वेयर एक्स इज नॉट इक्वल टू 1। तो सबसे पहले फाइंड करेंगे एफ ऑफ जी ऑफ एक्स। एफ ऑफ g of x this is equal to f of g of x, this is equal to f of g of x है 3 over x minus 1। अब हमने f of x में x की जगह पुट कर देना है 3 over x minus 1, तो हमारे पास आ जाएगा 2 into 3 over x minus 1 plus 1, this is equal to 6 over x minus 1 plus 1 and this is equal to 6 plus x minus 1 over x minus 1 और ये हमारे पास आ जाएगा x plus 5 over x minus 1। तो ये आ चुका है हमारे पास f of g of x। next हमने find करना है g of f of x। g of f of x this is equal to g of f of x, this is equal to g of, अब हमारे पास f of x है 2x plus 1, अब हमने ये करना है g of x में x की जगह पुट कर देना है 2x plus 1, तो हमारे पास आ जाएगा 3 over 2x plus 1 minus 1 and this is equal to 3 over 2x। तो यह आ चुका है g of f of x। next हमने find करना है f of x, f of x this is equal to f of x, this is equal to f of 2x plus 1, अब हमने f of x में x की जगह पुट करना है 2x plus 1, तो हमारे पास आ जाएगा 2 into 2x plus 1 plus 1, this is equal to 4x plus 2 plus 1 and this is equal to 4x plus 3। तो ये हमारे पास आ चुका है f of x। d part है g of x, g of x this is equal to g of x, this is equal to g of x है 3 over x minus 1, अब हमने g of x में x की जगह पुट करना है 3 over x minus 1, तो हमारे पास आ जाएगा 3 over x की जगह आ जाएगा 3 over x minus 1 then आ जाएगा minus 1, this is equal to 3 over 3 minus 1 over x minus 1, this is equal to 3 into x minus 1 over 3 minus 1, this is equal to 3 into x minus 1 over 3 minus x plus 1, और हमारे पास g of x आ जाएगा 3 into x minus 1 over 4 minus x के इक्वल। नेक्स्ट करेंगे पार्ट 2। पार्ट 2 में f of x है स्क्वायर रूट ऑफ x plus 1 के इक्वल एंड g of x दिस इज इक्वल टू 1 over x square where x is not equal to 0। तो सबसे पहले फाइंड करेंगे f of g of x
This is equal to f of g of x. This is equal to f of 1 over x square. और ये हमारे पास आ जाएगा square root of 1 over x square plus 1. And this is equal to square root of 1 plus x square over x square. तो ये आ चुका है f of g of x. Next है g of f of x. G of f of x. This is equal to g of f of x. This is equal to g of square root of x plus 1. And this is equal to 1 over square root of x plus 1 raised to the power 2. Square से square root cancel. और हमारे पास आ जाएगा 1 over x plus 1. तो ये आ चुका है g of f of x. Part C है f of x. F of x. This is equal to f of x. This is equal to f of square root of x plus 1. And this is equal to square root of x plus 1 plus 1. तो ये है f of x. Next है g of x. G of x. This is equal to g of x. This is equal to g of 1 over x square. This is equal to 1 over x की जगह आ जाएगा 1 over x square. तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा 1 over x square raised to the power 2. This is equal to 1 over 1 over x raised to the power 4. And this is equal to x raised to the power 4. तो ये है g of x. Next है part 3. F of x है 1 over square root of x minus 1. Where x is not equal to 1. और g of x है x square plus 1 raised to the power 2. Part A है f of g of x. This is equal to f of g of x. This is equal to f of और g of x है x square plus 1 raised to the power 2. अब हम f of x में x की जगह पुट कर देंगे x square plus 1 raised to the power 2. तो हमारे पास आ जाएगा 1 over square root of x square plus 1 raised to the power 2 minus 1. This is equal to 1 over square root of x raised to the power 4 plus 1 plus 2x square minus 1. 1 minus 1 के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा 1 over square root of x raised to the power 4 plus 2x square. This is equal to 1 over square root of x square into x square plus 2. This is equal to 1 over x into square root of x square plus 2. So this is the f of g of x. Next है part B और इसमें हमने find करना है g of f of x. This is equal to g of f x. This is equal to g of x है 1 over square root of x minus 1. अब हमने g of x में x को replace कर देना है 1 over square root of x minus 1 के साथ. तो हमारे पास आ जाएगा 1 over square root of x minus 1 raised to the power 2 plus 1 whole square. This is equal to, अब यहाँ पे ये जो square है square root से cancel हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा 1 over x minus 1 plus 1 whole square.
this is equal to 1 plus x minus 1 over x minus 1 raised to the power 2. 1 minus 1 ke sath cancel, and this is equal to x over x minus 1 raised to the power 2. This is equal to x square over x minus 1 raised to the power 2. तो ये आ चुका है g of f of x. Next हम find करेंगे f of x को. F of x, this is equal to f of x. This is equal to f of 1 over square root of x minus 1. This is equal to 1 over square root of 1 over square root of x minus 1, then aa jayega minus 1. This is equal to 1 over square root of 1 minus square root of x minus 1 over square root of x minus 1. This is equal to 1 over square root of 1 minus square root of x minus 1 over square root of x minus 1. This is equal to square root of x minus 1 over square root of 1 minus square root of x minus 1. और हमारे पास f of x आ जाएगा square root of x minus 1 over 1 minus square root of x minus 1. Next हम find करेंगे g of x. G of x, this is equal to g of x. This is equal to g of x square plus 1 raised to the power 2. अब हमने g of x में x को replace कर देना है x square plus 1 whole square के साथ. तो हमारे पास आ जाएगा x square plus 1 raised to the power 2 raised to the power 2 plus 1 whole square. This is equal to x raised to the power 4 plus 1 plus 2x square whole square plus 1 whole square. तो ये हमारे पास है g of x. Next है part 4. F of x, this is equal to 3 into x raised to the power 4 minus 2x square. और हमारे पास g of x है 2 over square root of x, where x is not equal to 0. तो सबसे पहले find करेंगे f of g of x, this is equal to f of 2 over square root of x. Next हमने f of x में x को replace कर देना है 2 over square root of x के साथ. तो हमारे पास आ जाएगा 3 into 2 over square root of x raised to the power 4 minus 2 into 2 over square root of x raised to the power 2. This is equal to 3 into 16 over x square minus 2 into 4 over x. This is equal to 48 over x square minus 8 over x. This is equal to 48 minus 8x over x square. This is equal to 48 minus 8x में से 8 को common ले लेते हैं और ये multiply हो जाएगा 6 minus x के साथ over x square. तो ये आ चुका है हमारे पास f of g of x. Next हमने find करना है g of f of x.
g of f of x, this is equal to g of f of x, this is equal to g of 3 into x raised to the power 4 minus 2 into x square. नेक्स्ट हमने g of x में x को रिप्लेस कर देना है 3 into x raised to the power 4 minus 2 into x square के साथ, तो हमारे पास आ जाएगा 2 over square root of 3 into x raised to the power 4 minus 2x square. This is equal to 2 over square root of x square into 3x square minus 2. This is equal to 2 over x into square root of 3x square minus 2. तो यह आ चुका है हमारे पास g of f of x. Next हम find करेंगे f of x, this is equal to f of x, this is equal to f of 3 into x raised to the power 4 minus 2x square, this is equal to 3 into x raised to the power 4 minus 2x square, और इस पूरे की पावर आ जाएगी 4 minus 2 into 3 into x raised to the power 4 minus 2x square raised to the power 2. तो ये आ चुका है हमारे पास f of x. Next हम find करेंगे g of x. This is equal to g of x. This is equal to g of 2 over square root of x. This is equal to 2 over square root of 2 over square root of x. This is equal to 2 over square root of 2 over square root of x. This is equal to 2 into square root of x over square root of 2. 2 over square root of 2 is equal to square root of 2. तो हमारे पास आ जाएगा square root of 2 into square root of x. This is equal to square root of 2 into square root of x. तो ये हमारे पास आ चुका है g of x. So this is the final and required result. और यहाँ पे question number 1 complete हो चुका है. Next है question number 2. For the real valued function f defined below, find f inverse of x, f inverse of minus 1 and verify f of f inverse of x is equal to f inverse of f of x is equal to x. Part 1 में हमारे पास f of x है minus 2x plus 8 के equal. तो सबसे पहले फाइंड करेंगे f इनवर्स ऑफ x. अब यहां पे हम अज्यूम करेंगे जो y है दैट इज इक्वल टू f ऑफ x व्हिच इज इक्वल टू -2x + 8. अब हमारे पास जो इक्वेशन बन रही है दैट इज y इज इक्वल टू -2x + 8. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे x के लिए, तो हमारे पास आ जाएगा -2x, this is equal to y minus 8, और x आ जाएगा y minus 8 over minus 2 के equal. X is equal to 8 minus y over 2. Now we know that y अगर है f of x के equal, then this implies that f inverse of y is equal to x. अब हमारे पास यहाँ पे ये जो x है इसकी जगह पे आ जाएगा f inverse of y and this is equal to 8 minus y over 2. अब f inverse of x find करने के लिए y को x के साथ replace कर देंगे. Replacing y by x. तो हमारे पास आ जाएगा f inverse of x, this is equal to 8 minus x over 2.
तो ये आ चुका है हमारे पास एफ ऑफ एक्स का इनवर्स. नेक्स्ट हम फाइंड करेंगे एफ इनवर्स ऑफ माइनस वन. अब हमारे पास एफ इनवर्स ऑफ एक्स है 8 माइनस एक्स ओवर 2 के इक्वल. तो x को रिप्लेस कर देंगे माइनस वन के साथ, पुटिंग x इज इक्वल टू माइनस वन. तो हमारे पास आ जाएगा f इनवर्स ऑफ माइनस वन, दिस इज इक्वल टू 8 माइनस वन ओवर 2. दिस इज इक्वल टू 8 प्लस वन ओवर 2. और हमारे पास f इनवर्स ऑफ माइनस वन आ जाएगा 9 ओवर 2 के इक्वल. नेक्स्ट हम करेंगे वेरिफिकेशन. तो पहले फाइंड करेंगे f इनवर्स ऑफ x, दिस इज इक्वल टू f इनवर्स ऑफ x है हमारे पास 8 माइनस एक्स ओवर 2. नेक्स्ट हमने एफ ऑफ एक्स में एक्स को रिप्लेस कर देना है 8 माइनस एक्स ओवर 2 के साथ. तो हमारे पास आ जाएगा माइनस 2 इंटू 8 माइनस एक्स ओवर 2 प्लस 8. दिस इज इक्वल टू माइनस 8 प्लस एक्स प्लस 8. माइनस 8 8 के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा x. नेक्स्ट हम फाइंड करेंगे f इनवर्स ऑफ f ऑफ x, दिस इज इक्वल टू f इनवर्स ऑफ माइनस 2x प्लस 8. दिस इज इक्वल टू, अब हमने f इनवर्स ऑफ x में x की जगह पुट कर देना है माइनस 2x प्लस 8. तो हमारे पास आ जाएगा 8 माइनस 2x प्लस 8 ओवर 2. दिस इज इक्वल टू 8 प्लस 2x माइनस 8 ओवर 2. 8 माइनस 8 के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा 2x ओवर 2. 2 2 के साथ कैंसिल हो जाएगा और आ जाएगा x. दिस इंप्लाइज दैट f ऑफ f इनवर्स ऑफ x, दिस इज इक्वल टू f इनवर्स ऑफ f ऑफ x, दिस इज इक्वल टू x. सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिजल्ट. नेक्स्ट है पार्ट टू. पार्ट टू में f ऑफ x है 3x क्यूब प्लस 7. तो सबसे पहले फाइंड करेंगे f इनवर्स ऑफ x. हम यहाँ पे y को अज्यूम करेंगे f ऑफ x के इक्वल एंड दिस इज इक्वल टू 3x क्यूब प्लस 7. तो हमारे पास y है 3x क्यूब प्लस 7 के इक्वल. अब इस इक्वेशन को x के लिए सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 3x क्यूब इज इक्वल टू y माइनस 7. x क्यूब इज इक्वल टू y माइनस 7 ओवर 3. टेकिंग क्यूब रूट ऑन बोथ साइड्स. तो हमारे पास आ जाएगा x दिस इज इक्वल टू y माइनस 7 ओवर 3 रेज़ टू द पावर 1 ओवर 3. Now we know that y is equal to f of x. This implies that f inverse of y is equal to x. अब यहाँ पे x की जगह put कर देंगे f inverse of y. तो हमारे पास आ जाएगा f inverse of y. This is equal to y minus 7 over 3 raised to the power 1 over 3. Next हमने y को x के साथ कर देना है replace. Replacing y by x. तो हमारे पास आ जाएगा f inverse of x. This is equal to x minus 7 over 3 raised to the power 1 over 3. तो यहाँ पे हमने f inverse of x find कर लिया है. Next हमने find करना है f inverse of minus 1. अब हमारे पास f इनवर्स ऑफ x है x
माइनस सेवन ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री एक्स को पुट कर देंगे माइनस वन के इक्वल, पुटिंग एक्स इज इक्वल टू माइनस वन, तो हमारे पास आ जाएगा एफ इनवर्स ऑफ माइनस वन दिस इज इक्वल टू माइनस वन माइनस सेवन ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री एफ इनवर्स ऑफ माइनस वन हमारे पास आ जाएगा माइनस एट ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री. नेक्स्ट करेंगे वेरिफिकेशन. तो पहले फाइंड करेंगे एफ ऑफ एफ इनवर्स ऑफ एक्स दिस इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स माइनस सेवन ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री. अब हमने एफ ऑफ एक्स में एक्स को रिप्लेस कर देना है एक्स माइनस सेवन ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री के साथ. तो हमारे पास अब आ जाएगा थ्री इंटू एक्स माइनस सेवन ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री होल क्यूब प्लस सेवन. अब यहाँ पे ये जो एक्सपोनेंट्स हैं इसमें देखा जा सकता है थ्री थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा और उसके अलावा ये थ्री इस थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा एक्स माइनस सेवन प्लस सेवन माइनस सेवन कैंसिल हो जाएगा सेवन के साथ एंड दिस इज इक्वल टू एक्स. नेक्स्ट हम फाइंड करेंगे एफ इनवर्स ऑफ एक्स दिस इज इक्वल टू एफ इनवर्स ऑफ थ्री एक्स क्यूब प्लस सेवन. अब हमने एफ इनवर्स ऑफ एक्स में एक्स को रिप्लेस कर देना है थ्री एक्स क्यूब प्लस सेवन के साथ. तो हमारे पास आ जाएगा थ्री एक्स क्यूब प्लस सेवन माइनस सेवन ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री सेवन माइनस सेवन के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा थ्री एक्स क्यूब ओवर थ्री रेस टू द पावर वन ओवर थ्री. ये थ्री इस थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे ये जो एक्सपोनेंट्स हैं इनमें थ्री थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा एक्स. दिस इम्प्लाइज दैट एफ ऑफ एफ इनवर्स ऑफ एक्स दिस इज इक्वल टू एफ इनवर्स ऑफ एफ ऑफ एक्स एंड दिस इज इक्वल टू एक्स. सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिजल्ट. नेक्स्ट है पार्ट थ्री. पार्ट थ्री में एफ ऑफ एक्स है हमारे पास माइनस एक्स प्लस नाइन रेस टू द पावर थ्री के इक्वल. तो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे एफ इनवर्स ऑफ एक्स. अब यहाँ पे हमने y को ज्यूम करना है एफ ऑफ एक्स के इक्वल एंड दिस इज इक्वल टू माइनस एक्स प्लस नाइन रेस टू द पावर थ्री. y है हमारे पास माइनस एक्स प्लस नाइन रेस टू द पावर थ्री के इक्वल. अब हम इस इक्वेशन को x के लिए सॉल्व करेंगे टेकिंग क्यूब रूट ऑन बोथ साइड्स. तो हमारे पास आ जाएगा y रेस टू द पावर वन ओवर थ्री दिस इज इक्वल टू माइनस एक्स प्लस नाइन. अब हमारे पास x आ जाएगा नाइन माइनस वाई रेस टू द पावर वन ओवर थ्री. नाउ वी नो दैट व्हेन वाई इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स देन एफ इनवर्स ऑफ वाई दिस इज इक्वल टू एक्स. तो यहाँ पे एक्स की जगह हमारे पास आ जाएगा एफ इनवर्स ऑफ वाई एंड दिस इज इक्वल टू नाइन माइनस वाई रेस टू द पावर वन ओवर थ्री. नेक्स्ट हम ये करेंगे वाई को रिप्लेस करेंगे एक्स के साथ. Replacing y by x. तो हमारे पास आ जाएगा f inverse of x. This is equal to 9 minus x raised to the power 1 over 3. तो ये आ चुका है हमारे पास f inverse of x. Next हमने find करना है f inverse of minus 1. अब हमारे पास f inverse of x है 9 माइनस एक्स रेस टू द पावर 1 ओवर 3 के इक्वल पुटिंग एक्स इज इक्वल टू माइनस 1.
तो हमारे पास आ जाएगा f इनवर्स ऑफ माइनस वन, दिस इज इक्वल टू नाइन माइनस माइनस वन रेस टू द पावर वन ओवर थ्री. तो ये आ चुका है f इनवर्स ऑफ माइनस वन. नेक्स्ट हमने करनी है वेरिफिकेशन. तो उसके लिए सबसे पहले फाइंड करेंगे f ऑफ f इनवर्स ऑफ x को, दिस इज इक्वल टू f ऑफ 9 माइनस x रेस टू द पावर 1 ओवर 3. अब हम f ऑफ x में x को रिप्लेस करेंगे 9 माइनस x रेस टू द पावर 1 ओवर 3 के साथ. तो हमारे पास अब आ जाएगा माइनस इंटू 9 माइनस x रेस टू द पावर 1 ओवर 3 प्लस 9 होल क्यूब, दिस इज इक्वल टू माइनस 9 प्लस x रेस टू द पावर 1 ओवर 3 प्लस 9 होल क्यूब. माइनस 9 कैंसिल हो जाएगा 9 के साथ और हमारे पास आ जाएगा x रेस टू द पावर 1 ओवर 3 रेस टू द पावर 3. एक्सपोनेंट में देखा जा सकता है 3 3 के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा x. नेक्स्ट हम फाइंड करेंगे f इनवर्स ऑफ f ऑफ x, दिस इज इक्वल टू f इनवर्स ऑफ माइनस एक्स प्लस 9 रेस टू द पावर 3. अब हम f इनवर्स ऑफ x में x को रिप्लेस कर देंगे माइनस एक्स प्लस 9 रेस टू द पावर 3 के साथ. तो हमारे पास आ जाएगा 9 माइनस माइनस एक्स प्लस 9 रेस टू द पावर 3 रेस टू द पावर 1 ओवर 3. अब यहाँ पे देखा जा सकता है एक्सपोनेंट्स में ये 3 3 के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा 9 प्लस एक्स माइनस 9, 9 माइनस 9 के साथ कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा x. दिस इंप्लाइज दैट f इनवर्स ऑफ x दिस इज इक्वल टू f इनवर्स ऑफ f ऑफ x एंड दिस इज इक्वल टू x. सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिजल्ट. नेक्स्ट है पार्ट 4. पार्ट 4 में f ऑफ x है 2x प्लस 1 ओवर x माइनस 1 वेयर x इज ग्रेटर देन 1. पार्ट ए है f इनवर्स ऑफ x. तो हमारे पास ये जो f ऑफ x है इसको हम अज्यूम करेंगे y के इक्वल. y इज इक्वल टू f ऑफ x एंड दिस इज इक्वल टू 2x प्लस 1 ओवर x माइनस 1. अब हमारे पास y है 2x प्लस 1 ओवर x माइनस 1 के इक्वल. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे x के लिए तो हमारे पास आ जाएगा y इंटू x माइनस 1 दिस इज इक्वल टू 2x प्लस 1. देन आ जाएगा एक्स वाई माइनस वाई दिस इज इक्वल टू 2x प्लस 1. नेक्स्ट हम ये करेंगे राइट हैंड साइड पे ये जो 2x है इसको शिफ्ट करेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे और लेफ्ट हैंड साइड पे जो माइनस वाई है इसको शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड पे. तो हमारे पास आ जाएगा एक्स वाई माइनस 2x दिस इज इक्वल टू y प्लस 1. देन हमारे पास आ जाएगा x इंटू वाई माइनस 2 दिस इज इक्वल टू y प्लस 1. x आ जाएगा y प्लस 1 ओवर y माइनस 2 के इक्वल. नाउ वी नो दैट y इज इक्वल टू f ऑफ x एंड दिस इंप्लाइज दैट f इनवर्स ऑफ y दिस इज इक्वल टू x. तो हमारे पास f इनवर्स ऑफ y आ जाएगा y प्लस 1 ओवर y माइनस 2. नेक्स्ट हम y को x के साथ रिप्लेस कर देंगे रिप्लेसिंग y by x. तो हमारे पास आ जाएगा f इनवर्स ऑफ x दिस इज इक्वल टू x प्लस 1 ओवर x माइनस 2. तो ये आ चुका है हमारे पास f इनवर्स ऑफ x. नेक्स्ट हमने फाइंड करना है f इनवर्स ऑफ माइनस 1. f इनवर्स ऑफ x है x प्लस 1 ओवर x माइनस 2 के इक्वल पुटिंग x इज इक्वल टू माइनस 1. तो हमारे पास आ जाएगा f इनवर्स ऑफ
minus 1, this is equal to minus 1 plus 1 over minus 1 minus 2, this is equal to 0 over minus 3. तो हमारे पास f inverse of minus 1 आ जाएगा 0 के equal. Next हमने करनी है verification. तो सबसे पहले find करेंगे f inverse of x. This is equal to f inverse of x है x plus 1 over x minus 2. अब हम f of x में x को replace कर देंगे x plus 1 over x minus 2 के साथ. तो हमारे पास अब आ जाएगा 2 into x plus 1 over x minus 2 plus 1 divided by x plus 1 over x minus 2 minus 1. This is equal to 2 into x plus 1 plus x minus 2 over x minus 2 divided by x plus 1 minus x minus 2 over x minus 2. अब यहाँ पे ये x minus 2 के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा 2x plus 2 plus x minus 2 over x plus 1 minus x plus 2. This is equal to 2 minus 2 के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास ये जो denominator है इसमें x minus x के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास अब आ जाएगा 3x over 3. 3 3 के साथ कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा x के इक्वल. नेक्स्ट हम फाइंड करेंगे f इनवर्स ऑफ f ऑफ x. दिस इज इक्वल टू f इनवर्स ऑफ f ऑफ x है 2x plus 1 ओवर x minus 1 के इक्वल. अब हमने f इनवर्स ऑफ x में x को रिप्लेस करना है 2x plus 1 ओवर x minus 1 के साथ. तो हमारे पास अब आ जाएगा 2x plus 1 over x minus 1 plus 1 divided by 2x plus 1 over x minus 1 minus 2. This is equal to 2x plus 1 plus x minus 1 over x minus 1 divided by 2x plus 1 minus 2 into x minus 1 over x minus 1. अब यहाँ पे x minus 1 के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास अब आ जाएगा 2x plus 1 plus x minus 1 over 2x plus 1 minus 2 into x minus 1. This is equal to 2x plus 1 plus x minus 1 over 2x plus 1 minus 2x plus 2. अब यहाँ पे ये जो numerator है इसमें 1 minus 1 के साथ cancel हो जाएगा और denominator में 2x minus 2x के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा 3x over 3. 3 3 के साथ cancel हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा x. This implies that f inverse of x, this is equal to f inverse of f of x, this is equal to x. So this is the final and required result. और यहाँ पे question number 2 complete हो चुका है. Next है question number 3. Without finding the inverse, state the domain and range of f inverse. Part 1 में f of x है square root of x plus 2. अब यहाँ पे हमने f inverse को find किए बगैर f इनवर्स की डोमेन और रेंज को फाइंड करना है. तो अब इसका करते हैं सॉल्यूशन. अब हमारे पास f ऑफ x है स्क्वायर रूट ऑफ x प्लस 2 के इक्वल. अब यहाँ पे जो f ऑफ x है ये रियल नंबर्स पे तभी डिफाइन होगा जब x प्लस 2 0 से ग्रेटर होगा और 0 के इक्वल होगा. अब इसको अगर सॉल्व किया जाए तो हमारे पास आ जाएगा x इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू माइनस 2. So domain of f, this is equal to interval from
माइनस टू टू पॉजिटिव इन्फिनिटी। अब हमने फंक्शन की फाइंड करनी है रेंज। अब यहाँ पे जो इंटरवल है इसमें देखा जा सकता है हमारे पास है माइनस टू, तो माइनस टू को अगर फंक्शन में पुट किया जाए तो हमारे पास आ जाएगा जीरो। सो रेंज ऑफ द फंक्शन दिस इज इक्वल टू इंटरवल फ्रॉम जीरो टू पॉजिटिव इन्फिनिटी। नाउ वी नो दैट डोमेन ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू रेंज ऑफ एफ, एंड रेंज ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू डोमेन ऑफ एफ। तो हमारे पास डोमेन ऑफ एफ इनवर्स वुड बी इक्वल टू इंटरवल फ्रॉम जीरो टू पॉजिटिव इन्फिनिटी, एंड रेंज ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू इंटरवल फ्रॉम माइनस टू टू पॉजिटिव इन्फिनिटी। सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिजल्ट। पार्ट टू में एफ ऑफ एक्स है एक्स माइनस वन ओवर एक्स माइनस फोर, वेयर एक्स इज नॉट इक्वल टू फोर। अब इसका करते हैं सोल्यूशन। अब यहाँ पे देखा जा सकता है हमारे पास ये एक रैशनल फ्रैक्शन है। अब हमारे पास इस फंक्शन की जो डोमेन होगी उसमें फोर के अलावा जितने भी रियल नंबर्स हैं वो सब इंक्लूडेड होंगे, बिकॉज अगर फंक्शन में एक्स को फोर के इक्वल पुट किया जाए तो ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जाएगा। सो डोमेन ऑफ एफ दिस इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस फोर। अब हमारे पास फंक्शन की जो रेंज है वो आ जाएगी सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस वन। अब यहाँ पे रेंज में से हमने वन को इसी वजह से एक्सक्लूड कर दिया बिकॉज अगर फंक्शन में कोई भी रियल नंबर पुट किया जाए तो हमारे पास वन कभी भी नहीं आएगा। वन सिर्फ उसी केस में आ सकता है अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम हो। अब हमारे पास एफ इनवर्स की जो डोमेन है वो आ जाएगी सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस वन, एंड रेंज ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस फोर। सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिजल्ट। नेक्स्ट है पार्ट थ्री। एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू वन ओवर एक्स प्लस थ्री, वेयर एक्स इज नॉट इक्वल टू माइनस थ्री। अब इसका करते हैं सोल्यूशन। अब यहाँ पे अगेन देखा जा सकता है हमारे पास एक रैशनल फ्रैक्शन है जो कि अनडिफाइंड हो रहा है एट x इज इक्वल टू माइनस थ्री। तो हमारे पास फंक्शन की जो डोमेन है उसमें से माइनस थ्री को एक्सक्लूड कर देंगे। सो डोमेन ऑफ f दिस इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस माइनस थ्री। अब हमारे पास इस फंक्शन की जो रेंज बनेगी उसमें से हम जीरो को एक्सक्लूड करेंगे बिकॉज अगर हम इस फंक्शन में एक्स की जगह कुछ भी पुट कर ले हमारे पास जीरो नहीं आएगा। जीरो सिर्फ उसी केस में आ सकता है जब हमारे पास न्यूमरेटर में जीरो हो। सो रेंज ऑफ एफ दिस इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस जीरो। डोमेन ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस जीरो, और रेंज हमारे पास एफ इनवर्स की आ जाएगी सेट ऑफ रियल नंबर्स माइनस माइनस थ्री। सो दिस इज द रिक्वायर्ड रिजल्ट। नेक्स्ट है पार्ट फोर। पार्ट फोर में एफ ऑफ एक्स है एक्स माइनस फाइव होल स्क्वायर, वेयर एक्स इज ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव। अब इसका करते हैं सॉल्यूशन। अब यहाँ पे क्वेश्चन में हमारे पास एक कंडीशन गिवन है और वो है एक्स इज ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव। तो हमारे पास फंक्शन की जो डोमेन बनेगी वो आ जाएगी इंटरवल फ्रॉम फाइव टू पॉजिटिव इन्फिनिटी। अब हमारे पास ये जो इंटरवल है इसमें सबसे मिनिमम जो नंबर है दैट इज फाइव। अगर फाइव को एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पुट किया जाए तो हमारे पास आ जाएगा जीरो। तो हमारे पास फंक्शन की जो रेंज है वो
वो आ जाएगी इंटरवल फ्रॉम 0 टू पॉजिटिव इन्फिनिटी। अब हम एफ इनवर्स की डोमेन और रेंज फाइंड करेंगे। डोमेन ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू इंटरवल फ्रॉम 0 टू पॉजिटिव इन्फिनिटी एंड रेंज ऑफ एफ इनवर्स दिस इज इक्वल टू इंटरवल फ्रॉम 5 टू पॉजिटिव इन्फिनिटी। सो दिस इज द फाइनल एंड रिक्वायर्ड रिजल्ट। और इसी क्वेश्चन के कंप्लीट होने के साथ ही एक्सरसाइज 1.2 भी कंप्लीट हो चुकी है। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 1.2 को कंप्लीट कर लिया है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर समझ आ चुका होगा। हम मिलेंगे अब अगले लेक्चर में।